बॉलीवुड एक्टर अनुपम खेर ने बिना नाम लिए दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की खांसी पर तंज कसा है। आप इतनी देर तक बोलते रही उपलब्धियों के बारे में, आप एक भी बार खांसी नहीं। दिल्ली वालों को खांसी सुनने की आदत पड़ गई है। ना आप खांसी हैं और ना यहाँ बैठे 2000 लोग खांसे हैं अभी तक। अपने आप में एक उपलब्धि है कि बहुत दिनों बाद दिल्ली में किसी को खांसते भी नहीं देख रहे हैं। दरअसल दिल्ली में बीजेपी सरकार के 100 दिन पूरे होने पर एक कार्यक्रम आयोजित किया गया था। इसी दौरान बॉलीवुड एक्टर अनुपम खेर दिल्ली की मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता का इंटरव्यू लेते नजर आए। इंटरव्यू के दौरान अनुपम खेर ने बिना नाम लिए दिल्ली के पिछले मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की खांसी का जिक्र करते हुए ये तंज कसा। बीजेपी ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर यह वीडियो पोस्ट किया है।